बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम शयान खान है। मैं क्लास 4 का तालिब इल्म हूँ। आज हम डिस्कस कर रहे हैं कफिन पर। नॉर्मल मेरा हाथ अभी महसूस नहीं कर रहा कि मैं कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकाल रहा हूँ या नहीं। अभी कफिन करते हुए मुझे महसूस हुआ कि मेरे मुंह से कार्बन डाइऑक्साइड तेजी से बाहर निकला है। हवा का फेफड़ों से तेजी से बाहर निकलना कफिन कहलाता है। इसका सिम्टम्स है सांस लेने में दुश्वारी और सीने का दर्द।